हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा ट्रेन है और बहुत लोग इसमें बैठने जा रहे हैं। अभी यह चलेगा, बहुत ही मज़ा आता है। अगर आप लोग भी बैठना चाहते हैं तो आप लोग भी जाके मेले में बैठ सकते हैं। इसी तरह से ट्रेन रहता है, बहुत ही अच्छा लगता है। जो आप लोग देख सकते हैं इसमें बहुत बच्चे बैठे हैं और बड़े लोग भी बैठे हैं। बहुत ही इंजॉय आता है इसमें बैठने के बाद।